अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये मनी डॉग प्रोजेक्ट है, ये हमने स्टेक पे लगाए थे। जाके ना अपने पॉइंट क्लेम कर लो, आज आखिरी दिन है। तो आपने सिंपली अपनी चले जाना है माइनिंग बोट में। टेलीग्राम का ये प्रोजेक्ट है, ठीक है। तो ये बाय का वो बेनिफिट बता रहे हैं। ये देखें, यहाँ पे मैंने स्टेक पे इस पे नहीं थे लगाए। तो आपने सिंपली यहाँ पे ना रेगुलर पूल पे आना है। रेगुलर पूल पे आके व्यू, और यहाँ पे ना मेरे अनस्टेक लिखा आ रहा है ऑलरेडी। यहाँ पे ना आपके पास स्टेक लिखा शो होगा, तो आपने उस पर क्लिक करके वो क्लेम कर लेने हैं, ठीक है। अनस्टेक उनको कर देना है, सिर्फ ये इतना सा काम है इसमें।